वीडियो आफ्टर लॉन्ग टाइम। सो आज की वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा, जो मेरे से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि टाइमिंग बेल्ट चेंज करने का इंटरवल क्या होना चाहिए अकॉर्डिंग टू कंपनी। सो कंपनी अकॉर्डिंगली ये समवेयर अराउंड 80, 85, 90,000 के आसपास चेंज हो जानी चाहिए, बट इट टोटली डिपेंड्स ऑन द कंडीशन कि आपने गाड़ी कितनी चलाई है और कितनी नहीं। किसी की गाड़ी 5 साल में 40,000 किलोमीटर चलती है और किसी की सिर्फ 1 साल में ही 40 चल जाती है। So what we are going to do is we are going to open the timing belt cover, just the upper 4 screws, not screws, bolts। तो हम सिर्फ ऊपर के 4 बोल्ट्स खोलेंगे टाइमिंग बेल्ट कवर के, और हम फिजिकली इंस्पेक्ट करेंगे टाइमिंग बेल्ट की कंडीशन। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक 10 नंबर का क्लोज्ड एंड स्पैनर या फिर सॉकेट और एक रेंच। तो मैं दिखाता हूँ आपको करना क्या है। सो पहले टूल्स अरेंज करते हैं। 10 नंबर का क्लोज्ड एंड स्पैनर। अभी मेरे पास क्लोज्ड एंड स्पैनर जो इस टाइम हैंडी था नहीं, तो 1/2 इंच रेचेट ड्राइव और उसके ऊपर 10 नंबर का सॉकेट। सो बोनेट खोलते हैं, उसके बाद इंजन कवर खोलना है, दिखाता हूँ। इंजन कवर को लूज़ करके अब हमारे पास एक्चुअली टाइमिंग बेल्ट का जो कवर है वो है ये। तो हम जो बोल्ट्स खोलने की बात कर रहे हैं वो है 1, 2 एंड तीसरा आप शायद यहाँ से देख सकते हैं, नहीं दिखेगा, अब दिखा, 3 एंड होपफुली अगर 4th खोलने की नीड पड़ी तो वी हैव अ 4th बोल्ट डाउन हेयर। तो ये 4 खोलेंगे, उसके बाद ये ऊपर से लूज़ हो जाएगा, तो हम इसे थोड़ा सा खींच के देखेंगे कि एक्चुअली टाइमिंग बेल्ट की कंडीशन क्या है। यहाँ से खींच के इसे थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे। तो मैं ये 4 बोल्ट्स को लूज़ करता हूँ, फिर दिखाता हूँ। सो हमने चारों के चारों बोल्ट्स खोल लिए हैं। तो एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि जो वायरिंग हार्नेसेस हैं आपकी, उससे ज़्यादा अपनी जगह से मूव ना करवाएं, क्योंकि ओवर टाइम वायर्स की जो अपर केसिंग होती है, जो आउटर केसिंग होती है, वो हीटिंग और कूलिंग साइकिल की वजह से थोड़ी सी स्ट्रेंथ लूज़ करती है। तो ज़्यादा करेंगे तो वो क्रैक हो जाएगी। आई डोंट नो इफ़ यू कैन हियर दिस और नॉट, यू कैन हियर द क्रैकिंग साउंड्स। तो इसे जितना हो सके उतना कम हिलाएं। उसके बाद हमारा ये इंजन टाइमिंग बेल्ट कवर है, इफ़ यू कैन सी इट स्टार्ट टू मूव, इट हैज़ स्टार्टेड टू मूव। तो अब हमें इसे बाहर की तरफ थोड़ा सा खींच के जो गैप क्रिएट होगा उससे टाइमिंग बेल्ट की कंडीशन चेक करनी है। तो वायर्स को साइड करके हम जब कैप इसके जो कवर है टाइमिंग का उसे पुल करेंगे, तो हम देख सकते हैं कि टाइमिंग बेल्ट है यहाँ पे। रुकिए मैं आपको दिखाता हूँ। एंड इफ़ पॉसिबल ऑलवेज ट्राई टू सी द एज ऑफ द टाइमिंग बेल्ट। लाइट ऑन करनी पड़ेगी। ऑलवेज ट्राई टू सी द एज ऑफ द बेल्ट, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बेटर कंडीशन बता पाएगी बाकी सब चीज़ों से। सो एज़ वी कैन सी कि टाइमिंग बेल्ट का एज है वो भी टीयर ऑफ होना स्टार्ट नहीं हुआ है। ये है टाइमिंग बेल्ट का एज, और ये ऊपर का कैम गियर है। सो अभी तक तो जो मेरी कार की बेल्ट है वो सही कंडीशन में है, नो नीड टू चेंज इट। तो आपको भी ऐसे ही अपनी चेक करनी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारी रिक्वेस्ट होती हैं, मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन सिर्फ इस चीज़ से रिगार्डिंग होते हैं कि टाइमिंग बेल्ट चेंज करने का इंटरवल क्या है। तो जब भी ये टाइमिंग बेल्ट जाना स्टार्ट होती है तो सबसे पहले इसके जो एजेस होते हैं ये टीयर ऑफ होना स्टार्ट होते हैं। उसके बाद ऐसे एजेस की तरफ से वो बीच में मूव होना स्टार्ट होते हैं। सो दिस इज़ ओके एंड दिस इज़ हाउ यू चेक योर टाइमिंग बेल्ट्स कंडीशन।